नमस्कार दर्शक बंधु, स्वागत करुच्ची प्रधान न्यूज ओडिशा चैनल को, जो चैनल आपको सब सत्य अपडेट देवाई प्रस्तुत होगी। आज हूँ 13 अक्टोबर 2025 तारिख ओडिशार पाणीपाग और सामुद्रिक झड़ संपर्क में सूचना मुझे देवाक चाहूँगी। आपने भिडियो को शेष जाए देखूँ। पाणीपाग और बात्या और शीत आगू तार सबूर खबर आपने ठीक ठीक मुझे दूसरी आपने जाणी रखुँ। तेज आज ओडिशार दक्षिण पश्चिम मौसुमी वायु प्रत्याहार होगी। आसंता 24 घंटा मध्य राज्यर अवस्थित अंचल मौसुमी वायु संपूर्ण प्रत्याहार हो। यह समय मध्य दक्षिण ओडिशार विभिन्न जिले में घड़घड़ी सह वज्रपात होबार संभावना रही। पवन वेग घंटा प्रति 30 ରୁ 40 किलोमीटर पर्यंत रहीपे। मालकानगिरी, कोरापुट, रायगढ़, कलाहांडी, नवरंगपुर, गंजाम, गजपति, पुरी, खोर्धा और नयागढ़ जिला एक हलदिया सतर्क माने येलो अलर्ट जारी करा जायछि। तेबे सामुद्रिक झड़ बात्या संबंध जाणी रखुँ। भारतीय पाणीपाग विभाग आईएमडी तरफ वर्तमान कौन सामुद्रिक झड़ संबंध में सतर्क सूचना दि जाए। किसी गणमाध्यम प्रचार होता बात्या खबर को गुजब बोली आईएमडी कही। तेज आईएमडी द्वारा बंगोपसागर में संभाव्य बात्या उपरे तीक्ष्ण नजर रखा एवं स्पष्ट चित्र आसिले परवर्ती सूचना दि जाव। लोक केवल आईएमडी द्वारा प्रदान कर सूचना पर विश्वास करने को परामर्श दि जाए। तेज अन्य पाणीपाग सूचना जाणी रखुँ। आसंता 6 ରୁ 7 दिन मध्य सर्वनिम्न तापमात्रा विशेष परिवर्तन होबार संभावना नहीं। यापर तापमात्रा कमिबा आरंभ एवं राज्य में शीतर आगमन होबार संभावना रही। निकटरे चिलिका ह्रद में एक विरल वाटर स्पाउट देखा मिलता, जहां स्थानीय लोके हाथिया सुंढ बोली कहते। तेज दर्शक बंधु, देखा अन्य न्यूज अपडेट सहित अन्य समस्त न्यूज अपडेट सहित जोड़ी रही चैनल को निश्चित भाव में सब्सक्राइब कर दियंतु।